पिन। बर्ड रूम कमरानुमा होता है जिसकी पैमाइश 5 से 8 फुट और ऊंचाई 8 से 10 फुट तक होनी चाहिए। फ्लाइंग पिन की पैमाइश कम से कम 8 से 12 फुट होनी चाहिए ताकि इसमें वो छोटी छोटी उड़ानें भर सकें। इस तरह की एक्सरसाइज इन्हें सेहतमंद रखने के लिए बहुत ज़रूरी है। अगर बात कर लें नेस्ट बॉक्स की पैमाइश की, तो नेस्ट बॉक्स की पैमाइश 24 बाय 24 इंच और ऊंचाई 45 इंच तक होनी चाहिए।